जय हिंद दोस्तों, मैं आर के बिहार से। जिस तरह हमारे मुसलमानों में वक्फ बोर्ड होते हैं, उसी तरह हिंदुओं का भी वक्फ बोर्ड होते हैं। और हम आप लोगों को बता दें, 4 धाम वक्फ बोर्ड हमारे हिंदुओं के लिए है। उसमें कोई भी सदस्य हिंदू के सिवा मुसलमान नहीं हो सकते, ना ही सिख हो सकते हैं, ना ही पारसी हो सकते हैं, ना ही ईसाई हो सकते हैं। सिर्फ हिंदू ही उस बोर्ड का मेंबर हो सकते हैं। इसी तरह हमारे देश में वक्फ बोर्ड बिल लाया गया, जिसमें संशोधन की बात कही गई। उसमें वक्फ बोर्ड में हिंदुओं को अभी जगह मिलना चाहिए, हिंदुओं उसका संचालन करेंगे। इसी पर पूरी विपक्ष ने इसका खुलकर विरोध किए हैं। वहीं पर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने भी खुलकर इसका विरोध किए हैं। राहुल गांधी, अखिलेश यादव जी सब ने विरोध किया है।